जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं डिफेंस ज्ञान यूट्यूब चैनल। आज हम जानेंगे इजरायली असॉल्ट राइफल के बारे में जिसका नाम है टेबोर, जो कि बहुत ही ज्यादा घातक असॉल्ट राइफल है। तो आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, वीडियो को पूरे अंत तक देखें। इजरायली जो टेबोर असॉल्ट राइफल है ये एक बुलपअप असॉल्ट राइफल है, यानी इसकी जो मैगजीन और जो बुलेट फायरिंग करने का जो सिस्टम होता है वो ट्रिगर से पीछे होता है, इसी वजह से इसको बुलपअप असॉल्ट राइफल कहते हैं। टेबोर जो कि एक इजरायली असॉल्ट राइफल है, ये काफी ज्यादा साइज में छोटी है, इसी वजह से आप जब ड्यूरिंग ट्रेवल भी इसको यूज कर सकते हैं। मतलब आप जब किसी व्हीकल में हो तब भी इस असॉल्ट राइफल को यूज कर सकते हैं और चलते चलते भी आसानी से फायर कर सकते हैं। तो इसी वजह से ये काफी ज्यादा फेमस है। कि जो डिजाइनर और मैन्युफैक्चरर है वो है इजराइल वेपन इंडस्ट्री। और टेबोर जो असॉल्ट राइफल है इसके कई और वेरिएंट हैं। और टेबोर जो 7 है उसको इंडियन आर्मी की जो पैरा एसएफ कमांडो है वो भी यूज करते हैं, क्योंकि उसमें 7.62 mm का बुलेट यूज होता है, जो कि ज्यादा घातक। हम जो बात कर रहे हैं टेबोर जो असॉल्ट राइफल है वो टेबोर 7 असॉल्ट राइफल की बात कर रहे हैं। इसका जो वेट होता है वो होता है 4.1 kg। वैसे कुछ जो टेबोर असॉल्ट राइफल है उनका वजन 4 किलो से कम भी होता है और 3 से 4 किलो के बीच में होता है। हम विदाउट मैगजीन बात कर रहे हैं। अगर इनकी लेंथ की बात की जाए टेबोर 7 की तो ये होती है 730 mm। अगर इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करते हैं तो ये होती है 73 सेंटीमीटर, जो कि 1 मीटर से भी काफी ज्यादा कम है। अगर इसके बुलेट की बात करें तो इसमें 7.62 × 51 mm का नाटो ग्रेड का जो बुलेट यूज होता है। जिन राइफल में 7.62 mm का बुलेट यूज होता है वो ज्यादा घातक होती हैं और इंडियन आर्मी 7.62 mm के जो बुलेट है उसको ही प्रेफर कर रही है इन दिनों। अगर इसके बुलेट फायरिंग सिस्टम की बात करें तो ये शॉर्ट स्ट्रोक गैस ऑपरेटेड और रोटेटिंग बोल्ट एक्शन पर आधारित है। आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो यार प्लीज हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम आपके लिए डिफेंस से रिलेटेड ऐसी वीडियो लाते रहते हैं। तो बेल आइकन भी दबा लें और प्लीज हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। अब बात करते हैं इनके रेट ऑफ फायर की, मतलब 1 मिनट में ये टेबोर असॉल्ट राइफल है वो कितने राउंड फायर कर सकती हैं। जो टेबोर 7 है वो 600 से लेके 900 राउंड पर मिनट फायर कर सकती है। अब बात करते हैं टेबोर 7 की इफेक्टिव फायरिंग रेंज की, जो कि 550 मीटर तक ये दुश्मन को ढेर कर सकती है। अब जानते हैं जो टेबोर असॉल्ट राइफल है उसकी कॉस्ट के बारे में। जो टेबोर 7 है उसकी जो कॉस्ट है $2200 है। अगर इसको रुपए में कन्वर्ट करते हैं तो ये होती है 1.5 लाख रुपए। इसके कुछ अन्य वेरिएंट है वो थोड़े महंगे या थोड़े सस्ते हो सकते हैं। जानते हैं टेबोर के कुछ अन्य वेरिएंट के बारे में। तो टेबोर 21 है, टेबोर 7 के बारे में तो हमने आपको बता ही रहे हैं। टेबोर X95 है, टेबोर स्टार 21 है और इसके कई अन्य वेरिएंट भी हैं जिनमें बुलेट भी डिफरेंट यूज होता है, जैसे 5.56 और 5.45 mm के बुलेट भी यूज होते हैं। अब जानते हैं जो इजरायली टेबोर गन्स हैं इनको कौन कौन से देश या आर्मी यूज करती हैं। इसको इथोपियन आर्मी भी यूज करती है, इसको कोलंबियन आर्मी और उनकी स्पेशल फोर्सेस भी इसको यूज करती हैं। इंडियन आर्मी के जो पैरा एसएफ कमांडो हैं वो भी इसको यूज करते हैं और कई बार देखा गया है कि एसपीजी कमांडो भी इसको यूज करते हैं। भारत में इसको कई अन्य जो पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं मैंने उनके भी पास इस असॉल्ट राइफल को देखा है, जैसे मैंने इसको बीएसएफ के जो कमांडो होते हैं उनके पास भी देखा है। तो अब पूछते हैं आपसे एक क्वेश्चन, भारत ने जो AK-203 असॉल्ट राइफल खरीदी है और इनको भारत में ही मैन्युफैक्चर किया जाएगा, तो आपको दोनों में से कौन सी पसंद है, टेबोर 7 या AK-203? आप कमेंट करके हमें जरूर बताएं, रशियन या इजराइल दोनों में से कौन सी ज्यादा अच्छी असॉल्ट राइफल। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करें और हमें कमेंट करके बताएं हमारे क्वेश्चन के बारे में। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।